आज का पहला सवाल है, कृत्रिम रूप से फल पकाने में किस रसायन का उपयोग करते हैं? ऑप्शन है ए कैल्शियम क्लोराइड, बी कैल्शियम कार्बाइड, सी इथिलीन और डी इथेन। और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी कैल्शियम कार्बाइड। भारत के किस राज्य में भूकंप का सबसे ज्यादा खतरा है? ऑप्शन है ए महाराष्ट्र, बी उत्तर प्रदेश, सी गुजरात और डी केरल। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी गुजरात। अगला सवाल है, भारतीय नौसेना के संस्थापक कौन है? ऑप्शन है ए आदिल शाह, बी टीपू सुल्तान, सी ब्रिटिश और डी छत्रपति शिवाजी महाराज। और इसका सही जवाब है ऑप्शन डी छत्रपति शिवाजी महाराज। अगला सवाल है, कौन सा ग्रह सूर्य का सबसे तेज परिक्रमण करता है? ऑप्शन है ए शनि, बी पृथ्वी, सी बुध और डी मंगल। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी बुध। अगला सवाल है, हमारे शरीर की सबसे कठोर हड्डी कौन सी है? ऑप्शन है ए जांग की हड्डी, बी जबड़ा, सी खोपड़ी और डी टांग की हड्डी। और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी जबड़ा। अगला सवाल है, कौन सा शहर अंगूर की खेती के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है ए रतलाम, बी हुबली, सी नासिक और डी जयपुर। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी नासिक। अगला सवाल है, कौन सा जानवर जीभ से सांस लेता है? ऑप्शन है ए सांप, बी कॉमन मस्क कछुआ, सी गाय और डी मगरमच्छ। और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी कॉमन मस्क कछुआ। अगला सवाल है, किस देश में आईफोन सबसे महंगा है? ऑप्शन है ए अमेरिका, बी ईरान, सी टर्की और डी भारत। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी टर्की। अगला सवाल है, भारत में पुलिस किसे गिरफ्तार नहीं कर सकती? ऑप्शन है ए प्रधानमंत्री, बी राष्ट्रपति, सी मुख्यमंत्री और डी सेना प्रमुख। और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी राष्ट्रपति। अगला सवाल है, भारत में किस नोट पर मंगलयान की फोटो छपी है? ऑप्शन है ए 500 का नोट, बी 2000 का नोट, सी 50 का नोट और डी 200 का नोट। और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 2000 का नोट। अगला सवाल है, किस देश के पास अपनी सेना नहीं है? ऑप्शन है ए मंगोलिया, बी आइसलैंड, सी आयरलैंड और डी न्यूजीलैंड। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी आइसलैंड। अगला सवाल है, रानी लक्ष्मीबाई के घोड़े का क्या नाम था? ऑप्शन है ए बादल, बी चेतक, सी तूफान और डी वारू। और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए बादल। अगला सवाल है, काला कौवा किस देश का राष्ट्रीय पक्षी है? ऑप्शन है ए नेपाल, बी म्यांमार, सी भूटान और डी थाईलैंड। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी भूटान। कौन सा पक्षी जहरीला होता है? ऑप्शन है ए कीवी पक्षी, बी टोकोटुकेन, सी हुडेड पिटोहुई और डी हाइसिंथ मकाओ। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी हुडेड पिटोहुई। अगला सवाल है, कौन सी लकड़ी सबसे महंगी है?
ऑप्शन है ए अगरवुड, बी चंदन, सी सागौन लकड़ी और डी अफ्रीकी ब्लैकवुड। और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए अगरवुड।